आपने भी देखा होगा कि जब बिल्ली अकेली होती है तो वो अपने ओनर के साथ बहुत मस्ती करती है, लेकिन जब ओनर दूसरी कैट या पेट ले आता है तो बिल्ली जेलस हो जाती है। पर क्यों? दरअसल बिल्ली हम इंसानों को लेकर बहुत ज्यादा पॉसेसिव होती है, क्योंकि वो हमें एक रिसोर्स के तौर पर देखती है। इसीलिए नए पेट को लेकर वो अपने रिसोर्स पर खतरा महसूस करती है। साथ ही नए जानवर के कारण उसकी टेरिटरी भी छीन सकती है। इसीलिए जेलसी में आकर पहले वो नई वाली बिल्ली को धोती है और फिर अपने ओनर को।